दोस्तों आज इन दीदी का पेंटिंग कंपटीशन हो रहा होता है, तभी एक बच्ची आके वहाँ पे कलर गिरा देती है। जब दीदी उसको डांटती है तो वो रोने लगती है, लेकिन ये दीदी बच्चे को चुप करा के पेंटिंग बनाने में लग जाती है। लेकिन कलर बहुत बुरी तरीके से फैल चुके थे, तो आसपास के लोग देख के कह रहे थे ये दीदी तो नहीं जीत पाएंगी। थोड़ी देर में तो टाइमिंग खत्म होने वाली थी और जजेस पेंटिंग को देखने आने वाले हैं। लेकिन ये दीदी हार नहीं मानती, ये दीदी दोबारा से लग जाती है पेंटिंग को बनाने में। तो क्या ये दीदी जजेस के आने से पहले पेंटिंग को बना के तैयार कर देंगी? ये देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हाँ कमेंट्स में बताओ कि आपकी एज कितनी है। तो लास्ट में तो दीदी बहुत गजब की पेंटिंग बना लेती हैं, मतलब गजब है।